Hi. So let's do the question and answers for our chapter 1, 3 questions. Let's see the first part. So these were two questions in the part 1. Let's see those. First one was, why did the king want to know answers to the to three questions? Raja ko wo teen sawalon ke jawab kyun janne the? इसलिए जानने थे क्योंकि राजा को लगता था कि अगर उसे वो सवालों के जवाब मिल गए तो वो कभी भी फेल नहीं होगा. द किंग वॉन्टेड टू नो द आंसर्स टू थ्री क्वेश्चंस बिकॉज ही थॉट इफ ही न्यू दीज थ्री आंसर्स ही वुड नेवर फेल. क्वेश्चन टू वॉज, मैसेंजर्स वर सेंट थ्रू आउट द किंगडम एंड वी हैड टू चूज द राइट वन. सो मैसेंजर्स जो है वो पूरे राज्य में भेजे गए थे किस लिए? To fetch wise men, to find answers to the questions, to look for the wise hermit, to announce a reward for those who could answer the questions. Which one would be the right one? To messengers kyun bheje gaye the? Sawalon ke jawab dhoondne ke liye. To find answers to the questions. So number two is the right answer for this one. Next one. This is the comprehension for your part two. Question 1. Many wise men answered the king's questions, but their answers were so varied that the king was not satisfied. बहुत से बुद्धिमान लोगों ने राजा के सवालों के जवाब देने का ट्राई किया, पर उनके जवाब जो है वो इतने अलग अलग थे कि राजा संतुष्ट नहीं हुआ. Question 2 was, someone suggested that there should be a council of wise men to help the king act at the right time. किस लिए होनी चाहिए सलाहकारों की काउंसिल? ताकि राजा को बता सकें कौन सा काम कब करना है. Someone else suggested that the king should have a timetable and follow it strictly. कुछ और लोगों ने बोला कि राजा के पास एक टाइमटेबल होना चाहिए और उसे strictly फॉलो करना चाहिए. The king requested the hermit to answer three questions. राजा ने हर्मिट को क्या रिक्वेस्ट की थी? तीन सवालों का जवाब देने की. Question 5 was, the king washed and dressed the bearded man's wound, but the bleeding would not stop. Raja ne us daadi wale insaan ke ghaav ko dhoya aur us pe patti kari, par bleeding ruki nahi. Khoon behna nahi ruka. Next one is, answer the following question. Okay, next one. This is question 1. Why was the king advised to go to magicians? Raja ko मैजिशियंस के पास जाने की सलाह क्यों मिली थी? इसलिए मिली थी क्योंकि कुछ लोगों ने कहा था कि किसी भी काम को करने का सही समय तो तभी डिसाइड हो सकता है जब हमें फ्यूचर पता हो, और सिर्फ मैजिशियंस वो कर सकते हैं. सो द किंग वॉज एडवाइज टू गो टू मैजिशियंस बिकॉज सम ऑफ द वाइज मैन थॉट दैट टू डिसाइड द राइट टाइम टू डू समथिंग वन मस्ट लुक इन टू द फ्यूचर एंड ओनली मैजिशियंस कुड डू दैट. क्वेश्चन 2. In answer to second question, whose advice did the people say would be important to the king? दूसरे सवाल के जवाब में लोगों ने किसकी सलाह बोली राजा के लिए ज़रूरी है? In answer to the second question, some wise men believed that the king should have some counselors to give him advice. Some said priests. Some other wise men said that doctor's advice was most important and rest said soldiers were the most important. तो जो सेकंड दूसरा सवाल था उसके जवाब में कुछ बुद्धिमान लोगों ने कहा था कि राजा को सलाहकारों की सलाह लेनी चाहिए, कुछ ने कहा था उसे पंडितों की सुननी चाहिए, फिर कुछ ने डॉक्टर्स का बोला था और कुछ ने कहा था सैनिकों का सलाह लेना चाहिए. क्वेश्चन 3. व्हाट सजेशंस वर मेड इन आंसर टू द थर्ड क्वेश्चन. तीसरे सवाल के जवाब में क्या सलाह दी गई थी? In answer to the third question, that is, what is the most important thing to do, some wise men responded that the science was most important thing. Some others believed that fighting was most crucial thing to do for a king, and the others said that religious worship was most important thing to do. तो वो जो तीसरा सवाल था उसके जवाब में जो तीसरा सवाल था वो क्या था? What is the most important, सबसे महत्वपूर्ण चीज करने के लिए क्या है? This IE means that is. It is an abbreviation for that is. So in answer to the third question, that is, what is the most important thing to do? तीसरा सवाल जो कि था कि सबसे महत्वपूर्ण चीज करने के लिए क्या है,
कुछ बुद्धिमान लोगों ने कहा था विज्ञान है, कुछ ने कहा था लड़ाई है जरूरी, और कुछ ने बोला था कि भगवान की पूजा सबसे ज्यादा जरूरी है। क्वेश्चन 4, डिड द वाइज मैन विन द रिवॉर्ड, इफ नॉट व्हाई नॉट? क्या वो बुद्धिमान लोगों ने इनाम जीता, और अगर नहीं तो क्यों नहीं? किसी ने भी नहीं जीता था, राइट? क्योंकि राजा किसी के भी जवाब से संतुष्ट नहीं था। नो, नन ऑफ द वाइज मैन वॉन द रिवॉर्ड बिकॉज ऑल ऑफ देम केम अप विद डिफरेंट आंसर्स एंड द किंग वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद एनी ऑफ दोज आंसर्स। क्वेश्चन 5, हाउ डिड द किंग एंड द हर्मिट हेल्प द वाउंडेड मैन? राजा और वो हर्मिट ने उस घायल आदमी की कैसे मदद की थी? फर्स्ट ऑफ ऑल द किंग क्लीन द वुंड बाय वॉशिंग इट, देन ही कवर्ड द वुंड विद हिज हैंडकरचीफ, ही कंटिन्यू टू ड्रेस द वुंड अंटिल द ब्लीडिंग स्टॉप्ड एंटायरली, द किंग गेव सम वाटर टू द वुंडेड मैन टू ड्रिंक, द किंग एंड द हर्मिट कैरीड द वुंडेड मैन इन साइड द हट एंड लेट हिम रेस्ट इन द हट फॉर द नाइट। तो सबसे पहले राजा ने उसके घाव को धोया था, राइट? फिर उसने उसके घाव पे अपना रुमाल बांधा, और फिर वो उस पर तब तक पट्टी करता रहा जब तक खून बहना नहीं रुका था। फिर राजा ने उसे थोड़ा पानी भी दिया था, और राजा और हर्मिट जो है फिर उसे अपने कंधे पे उठा के अंदर झोपड़ी में ले गए, और उसे रात के लिए वहीं पे आराम करने के लिए छोड़ दिया। क्वेश्चन 6, हु वॉज द बियर्डेड मैन? वाई डिड ही आस्क फॉर किंग्स फॉरगिवनेस? वो दाढ़ी वाला इंसान कौन था, और उसने राजा से माफ़ी क्यों मांगी? तो वो दाढ़ी वाला इंसान कौन था? वो राजा का दुश्मन था, राइट? वो अपने भाई की मौत का बदला लेने आया था। द बियर्डेड मैन वॉज द किंग्स एनिमी, ही हैड कम टू टेक रिवेंज फ्रॉम द किंग ऑफ हिज ब्रदर्स डेथ एंड टेक बैक हिज प्रॉपर्टी। वो अपनी प्रॉपर्टी वापस लेने आया था और अपने भाई की मौत का बदला लेने आया था। ही आस्क्ड फॉर किंग्स फॉरगिवनेस बिकॉज ही केम टू किल द किंग बट द किंग सेव्ड हिज लाइफ। उसने राजा से माफ़ी इसलिए मांगी क्योंकि वो तो राजा को मारने आया था, राइट? बट राजा ने उसकी जान बचा ली। क्वेश्चन 7 इज द किंग फॉरगेव द बियर्डेड मैन, व्हाट डिड ही डू टू शो हिज फॉरगिवनेस? राजा ने उसे माफ़ तो कर दिया दाढ़ी वाले इंसान को, बट उसने कैसे दिखाया कि उसने उसे माफ़ कर दिया है? तो राजा ने उसे जो है माफ़ करके बोला था ना कि वो अपने नौकर जो है भेजेगा, और डॉक्टर्स भी भेजेगा, और उसकी प्रॉपर्टी भी लौटा देगा। तो द किंग फॉरगेव द बियर्डेड मैन, ही शोड हिज फॉरगिवनेस बाय ऑफरिंग टू सेंड डॉक्टर एंड सर्वेंट्स टू टेक केयर ऑफ द वुंडेड मैन, ही ऑल्सो प्रोमिस टू रिटर्न हिज प्रॉपर्टी टू। क्वेश्चन 8, वॉट वर द हर्मिट्स आंसर्स टू द 3 क्वेश्चंस? राइट ईच आंसर सेपरेटली, विच आंसर डू यू लाइक मोस्ट एंड वाई? तो राजा के वो जो हर्मिट जो है उसने वो 3 सवालों के जवाब क्या क्या दिए थे वो हमें लिखना है अलग अलग, और उसमें से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा जवाब पसंद है और क्यों? तो वो हर्मिट ने जो 3 जवाब दिए थे, दे वर द राइट टाइम टू डू समथिंग इज नाउ बिकॉज इट इज़ द ओनली टाइम व्हेन वी कैन एक्ट। किसी भी काम को करने का सही समय है अभी का, क्योंकि इसी समय हम कुछ कर सकते हैं। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन इज द पर्सन यू आर विथ एट अ पर्टिकुलर मोमेंट बिकॉज वी डोंट नो वॉट विल हैपन इन द फ्यूचर। तो जो सबसे महत्वपूर्ण इंसान है वो जिसके साथ हम अभी हैं, क्योंकि हमें नहीं पता फ्यूचर में क्या होगा। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग टू डू इज़ टू डू गुड टू द पर्सन बिकॉज वी आर हेयर ऑन द अर्थ फॉर दैट पर्पस अलोन। सबसे महत्वपूर्ण काम है कि हम लोगों का अच्छा करें, क्योंकि हमें दुनिया में इसी उद्देश्य से भेजा गया है। आई लाइक द फर्स्ट आंसर मोस्ट एज आई फर्मली बिलीव प्रेजेंट इज द ओनली टाइम वेयर वी हैव पावर टू एक्ट एंड ऑल दोज एक्शंस विल डिसाइड आर फ्यूचर। मेरे हिसाब से मुझे सबसे पहला वाला जवाब जो है वो सबसे ज़्यादा पसंद है, क्योंकि मैं ये मानती हूँ कि जो प्रेजेंट का टाइम है, जो अभी का टाइम है, वही टाइम है जिसमें हमारे पास कुछ करने की शक्ति है, और हम वो जो भी करेंगे उससे हमारा जो है फ्यूचर डिसाइड होगा। तो मुझे ये पहला वाला जवाब सबसे ज़्यादा पसंद है। Now in this one we have to match items that are here to the meaning of them, right? So this is the word and their meaning is in column B, and we have to match it with that, and then we have to also write sentences with 3 of them. Now what I have done is I have written sentences with all of them, but you can use any 3.
सो द फर्स्ट वन इज वूंडेड. वूंडेड का मतलब हुआ किसी को बहुत चोट लगना, सीवियरली इंजर्ड, किसी को बहुत ज़्यादा चोट लगी हो. द नंबर ऑफ वूंडेड पैसेंजर्स आफ्टर द क्रैश वॉज स्टिल अननोन. घायल लोगों की जो संख्या है वो क्रैश के बाद अभी भी किसी को पता नहीं थी. अवोक, गॉट अप फ्रॉम स्लीप, नींद से उठना. अ लाउड साउंड अवोक मी फ्रॉम माई स्लीप, एक बहुत शोर वाली आवाज ने जो है मुझे नींद से उठा दिया. फॉरगिव, पार्डन, फॉरगिव मतलब माफ़ी. आई फाइंड इट हार्ड टू फॉरगिव एंड फॉरगेट, मुझे लोगों को माफ़ करना और भूल जाना ये थोड़ा मेरे लिए मुश्किल है, मैं ऐसा नहीं कर पाती हूँ आसानी से. फेथफुल, लॉयल, फेथफुल का मतलब हुआ वफादार. शी हैज़ प्रोवाइडेड द कंपनी विथ मैनी ईयर्स ऑफ फेथफुल सर्विस, उसने कंपनी की बहुत साल वफादारी से सेवा की है. पिटी, फील सॉरी फॉर, किसी चीज़ के लिए दया फील करना, राइट. आई फील पिटी फॉर द लॉस्ट डॉग, जो कुत्ता खो गया है उसके लिए मुझे बहुत ही दया की फीलिंग आती है. बेड्स मतलब स्मॉल पैचेस ऑफ ग्राउंड फॉर प्लांट्स, छोटी छोटी जगह ज़मीन में जहाँ पे हम पेड़ उगा सकें, पौधे उगा सकें. थ्रो द टी लीव्स ऑन द फ्लावर बेड, जो चाय की पत्ती है वो फ्लावर बेड पे फेंक दो. रिटर्न, गिव बैक, रिटर्न मतलब वापस कर देना. डोंट फॉरगेट टू रिटर्न द लाइब्रेरी बुक्स, लाइब्रेरी की जो किताबें हैं उन्हें लौटाना भूलना मत. नेक्स्ट वन, इन दिस वन वी हैव सेंटेंस विद टू ब्लैंक्स एंड देन वी हैव टू फिल द ब्लैंक्स विद करेक्ट फॉर्म ऑफ दिस वर्ड दैट्स इन द ब्रैकेट. सो द फर्स्ट वन इज द ब्लैंक सेड दैट ओनली फ्रेश एविडेंस वुड मेक हिम चेंज हिज ब्लैंक. सो वॉट वुड इट बी, फर्स्ट वन वुड बी द जज सेड, बिकॉज जज इज द नाउन, एंड देन सेकेंड वन वुड बी जजमेंट. So the judge said that only fresh evidence would make him change his judgment. जो जज है, जिसने जो न्याय देता है वो जज, उसने बोला कि कोई नया सबूत ही उनके जजमेंट, उनके निर्णय को बदल सकता है. I didn't notice any serious blank of opinion among the debaters, although they blank from one another over small points. मैंने कोई ऐसा महत्वपूर्ण डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, डिफरेंस अंतर नहीं देखा उनके विचारों में, जबकि उनके जो वो आपस में छोटी छोटी बातों में अंतर तो था बट मुझे ऐसा कुछ बड़ा अंतर दिखाई नहीं दिया. सो दिस वुड बी, आई डिडंट नोटिस एनी सीरियस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अमंग द डिबेटर्स ऑल्दो दे डिफर्ड फ्रॉम वन अनदर ओवर स्मॉल पॉइंट्स. यहाँ पे डिफर्ड आएगा क्योंकि ये जो है पास्ट में चला गया है, वो छोटी छोटी बातों पर अलग अलग सोच तो रहे थे बट इतना कुछ मुझे दिखाई नहीं दिया. सो डिफरेंस एंड डिफर्ड, इट्स अ फेयरली सिंपल क्वेश्चन टू ब्लैंक बट विल यू एक्सेप्ट माई ब्लैंक एज फाइनल. इट्स अ फेयरली सिंपल क्वेश्चन टू आंसर बट विल यू एक्सेप्ट माई आंसर एज फाइनल. यहाँ पे दोनों में आंसर ही आएगा. ये जो है बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है जवाब देने के लिए, पर क्या तुम मेरा जवाब एक्सेप्ट करोगे. It isn't blank that blank should always be the mother of invention. So it isn't necessary, ये ज़रूरी नहीं है. That necessity, ज़रूरत, necessity का मतलब ज़रूरत, ज़रूरत ही जो है वो आविष्कार की जननी हो, ये ज़रूरी नहीं है. So necessary and necessity. Hermits are wise men, hermits जो है वो समझदार लोग होते हैं. How they acquire their wisdom, no one can tell. वो अपनी समझदारी, wisdom मतलब समझदारी को कैसे पाते हैं ये किसी को नहीं पता. The committee has blank to make Jagdish captain of the team. The blank is likely to please everyone. The company has decided, committee ने decide कर लिया है. So decided, the decision is likely to please everyone. ये जो निर्णय है ये सबको खुश करेगा. So decided and decision. Asking for blank is as noble as willingness to blank. Asking for forgiveness, माफी मांगना जो है वो उतना ही अच्छा काम है जितना कि willingness to forgive. Asking for forgiveness is as noble as willingness to forgive, माफ करना. यहाँ पे second में है forgive, माफ करना, और यहाँ पे है माफी मांगना. So that is forgiveness.
So next one here is, imagine you are the king. Narrate the incident of your meeting the hermit. Begin like this. आप ये इमेजिन करो कि आप राजा हो और फिर अपने शब्दों में बताओ कि आप जो हर्मिट से मिले तो वो आप कैसे डिस्क्राइब करोगे. हर्मिट से मिलना, अपनी मीटिंग हर्मिट से. सो यू कैन ऑफ कोर्स राइट इट इन योर ओन वर्ड्स. यू नो यू जस्ट नीड टू मेक श्योर दैट द जिस्ट ऑफ द मेन स्टोरी इज द सेम. सो व्हाट आई हैव डन इज आई हैव रिटन इट लाइक दिस. द वाइज मैन आंसर्ड माई क्वेश्चंस बट आई वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद देयर आंसर्स. वन डे आई डिसाइडेड to go and meet the hermit who was famous for his wisdom. I knew the hermit used to help only ordinary men, so I changed into simple clothes and left my servants and bodyguard when I went to meet him. The hermit was an old man who lived in the woods. He was digging the ground in front of his hut when I arrived there. I went to him and asked him if he could answer the three questions I sought answers to, but he continued to dig the earth and did not respond at all. I felt that he was getting tired, so I offered to help him in digging. He handed over the spade to me. I kept digging for a while. Then I repeated my questions and asked if he would answer them. Even then, there was no response from his side. Then he pointed towards a wounded man approaching us. So this is how I will write this answer, okay? You can of course write it in your own words. Second one is, you have to write from the point of view of hermit. So if you are the hermit, how will you describe meeting the king? So how I would do it is, one day I was digging in my garden. A man in ordinary clothes came to see me. I knew he was the king but remained calm. He told me that he sought answers to three questions and wanted me to answer those. I politely greeted him and then continued to dig the earth. I was continuously digging and felt tired. Seeing this, the king offered me help. I accepted and handed over the spade to him. He began to dig, and after some time, he again asked me the same three questions. I still chose not to respond and offered him some help if he was tired. He refused and continued to dig. After some time, I saw a wounded man approaching us. So this is how I will write this, okay? So now, if you have any other questions or answers or any other doubts about this first chapter, you can always leave your doubts in the comment box and I'll answer them, okay? Now, I would suggest you should read the story, you know, like loudly. That will help you in pronouncing, and you know, it's good for understanding the story as well. So always read it aloud, the story, okay?